आज जैसी मैंने ढेला गेट से अंदर होते ही सीधा आगे रोड पे चलते ही मैं ये जंगल है, हाथियों का ग्रुप सामने पार करता हुआ आप देख सकते हैं दोस्तों। बहुत बड़ा ग्रुप है और उसमें छोटे छोटे बच्चे, उनके बड़े बच्चे को बड़े संभालते हुए ले जाते हुए आप देख सकते हैं।